हेलो फ्रेंड्स, आज हम मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम के अंदर करेंगे व्हाट इज़ द नेचर एंड स्कोप ऑफ मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम। सबसे पहले हम देखते हैं मैनेजमेंट कंट्रोल का अर्थ क्या होता है। देखो यहाँ पे मैनेजमेंट कंट्रोल के अंदर क्या होता है कि यहाँ पे जैसे ऑर्गेनाइजेशंस के गोल्स होते हैं, उन गोल्स को अचीव करने के लिए स्ट्रैटेजीज बनाई जाती हैं। तो यहाँ पे मैनेजर जो है ये देखते हैं कि जो अदर मेंबर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन है, जो स्ट्रैटेजीज जैसे सोचा गया था वैसे ही उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, तो डेट इज कॉल्ड मैनेजमेंट कंट्रोल। देखो जो मैनेजमेंट है इसका अर्थ होता है कि इसके अंदर सब लोग जो है ग्रुप्स में काम करते हैं ताकि कॉमन गोल्स को अचीव किया जा सके। ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर क्या होता है कि वेरियस लेवल्स ऑफ मैनेजर्स होते हैं, और जहाँ पे जिनका सबसे जो बड़ा बॉस होता है वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है, जो पे टॉप लेवल पे होता है। और जितने भी मैनेजर्स होते हैं सीईओ को छोड़ के वो एट ए टाइम सुपीरियर भी होते हैं और दूसरे के सबऑर्डिनेट भी होते हैं। और यहाँ पे मैनेजमेंट कंट्रोल प्रोसेस के अंदर क्या होता है कि टॉप लेवल पे, मिडिल लेवल पे, लो लेवल पे वो ये चेक करते हैं कि जिन लोगों को उन्होंने काम दिया है, जैसा काम दिया था, जिस तरीके से बताया गया था, क्या वे उसी तरीके से ही उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं या उसके अंदर डेविएशंस हैं। देखो कंट्रोल का अर्थ होता है कि जिसके अंदर हम वेरीफाई करते हैं कि जो काम जैसे सोचा गया था, जैसे इंस्ट्रक्शन इशू की गई थी, क्या उसी के मुताबिक काम हो रहा है या नहीं हो रहा। तो इसी तरह यहाँ पे क्या है कि जैसे यहाँ पे भी देखो जैसे ये कंट्रोल है, तो यहाँ पे क्या है कि फर्स्ट है डिटेक्टर। डिटेक्टर जो होता है कि देखो जो देख रहा है कि एक्चुअल में क्या हो रहा है वो मेयर करता है। और देखो जो असेसर है, ठीक है, असेसर जो होता है वो देखता है कि जो हो रहा है क्या वो सिग्निफिकेंट है या नहीं है। इफेक्टर जो होता है वो फीडबैक देता है कि एक्चुअल और जो काम हो रहा है, एक्चुअल और जो स्टैंडर्ड है उसके अंदर ये डेविएशंस हैं। कम्युनिकेशन नेटवर्क होता है जो डिटेक्टर और असेसर के बीच में इंफॉर्मेशन को करता है, असेसर एंड इफेक्टर के बीच में जो है इंफॉर्मेशन को शेयर होता है। यहाँ पे हमें पता चलता है कि काम जो है जिस मतलब ये सारे सिस्टम के अंदर जो है चेक रखा जाता है। और उसी तरह देखो जो सिस्टम है, सिस्टम को हम डिफाइन कर सकते हैं कि यहाँ पे क्या होता है कि जो भी हमारी एक्टिविटीज़ है उसको हम परफॉर्म कैसे करते हैं ताकि हम अपने कॉमन ऑब्जेक्टिव जो है उसको अचीव कर सकें। क्योंकि सिस्टम के अंदर क्या होता है कि जैसे मैंने कहा कि कॉमन गोल्स होते हैं, लेकिन कॉमन गोल्स को देखते हुए जैसे ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट सब पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड होता है, और ये पार्ट जो होते हैं इंटरडिपेंडेंट होते हैं। और यहाँ पे हर बंदा जो है, हर डिपार्टमेंट या जो है, जो सब सिस्टम जो है अपने हिसाब से उस गोल के अंदर कंट्रीब्यूशन करता है। और देखो जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम है इसका अर्थ होता है ग्रुप ऑफ पीपल जो ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन के जो वेरियस फिजिकल रिसोर्सेज होते हैं उसको यूज करते हैं ताकि वो अपने डिपार्टमेंट्स के, अपने ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल्स हैं उसको वो अचीव कर सकें। और उसी तरह देखो जो मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम है इसके द्वारा हम कह सकते हैं कि जो मैनेजर है वो जो ऑर्गेनाइजेशन के अदर मेंबर्स होते हैं जिनका काम होता है स्ट्रैटेजी को इम्प्लीमेंट करना, उसके द्वारा चेक रखते हैं कि वो वैसे ही कार्य कर रहे हैं जैसा कि प्लान था। देखो मैनेजमेंट कंट्रोल एक्टिविटीज़ के अंदर आ जाता है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर सबसे पहले देखो कंट्रोल करना है तो प्लानिंग का होना बहुत ज़रूरी है, जिसके अंदर ये डिसाइड किया जाता है कि हमने क्या काम करना है। प्लानिंग व्हाट द ऑर्गेनाइजेशन डू, क्या हमारी ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव हैं जिनको हमने अचीव करना है। सेकेंड के अंदर क्या है कि जैसे ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर हम डिफरेंट एक्टिविटीज़ होती हैं और ये एक्टिविटी जो होती है एक दूसरे को ऊपर इंटरडिपेंडेंट होती है, इन सबको कोऑर्डिनेट करना। और उसी तरह क्या है कि इंफॉर्मेशन शेयर करना, फिर उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे देखना कि प्लान और एक्चुअल में क्या डिफरेंस है, और डिसाइडिंग कि हमने व्हाट इफ़ कि अगर डिविएशन है तो हमने क्या एक्शन लेना है। फिर उसी तरह ही है कि किस तरह से मोटिवेशन दे ताकि वो अपने बिहेवियर को चेंज करके जैसा प्लान आउट किया गया था वैसा ही काम करें।
देखो यहाँ पे जनरल मैंने जैसे आपको बताया कि प्लानिंग है तो कंट्रोलिंग है। देखो सबसे पहला काम जो होता है स्ट्रैटेजी को फॉर्मुलेशन करना होता है, जिसके अंदर क्या होता है कि ऑर्गेनाइजेशंस के गोल्स क्या हैं, स्ट्रैटेजीज क्या हैं, पॉलिसीज क्या हैं जिनके द्वारा हमने उसको अचीव करना है। और देखो मैनेजमेंट कंट्रोल के अंदर हम देखते हैं कि जो हमने प्लान आउट किया था क्या हम उसी के मुताबिक काम कर रहे हैं या उसके अंदर कुछ डेविएशन है, क्योंकि यहाँ पे हम चेक रखते हैं एक्चुअल एंड प्लान के अंदर क्या डिफरेंस है। देखो जो टास्क कंट्रोल होता है यहाँ पे हम बेसिकली ये देखते हैं कि जो स्पेसिफाइड टास्क उसके अंदर बताए गए थे उसको हम इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली कैरी आउट कर रहे हैं या नहीं कर रहे। यहाँ पे जो टास्क कंट्रोल होता है ये ट्रांजैक्शन ओरिएंटेड होता है, जिसके अंदर क्या होता है कि हर एक इंडिविजुअल का जो टास्क परफॉर्मेंस है उसको देखा जाता है कि वो रूल्स के मुताबिक, इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक हो रहा है या नहीं हो रहा, उसके अंदर क्या डेविएशंस है। उसी के अंदर ही हम देखते हैं कि जो मैनेजमेंट कंट्रोल है इसकी देखो जो एरिया है वो स्ट्रैटेजिक प्लानिंग है, मैनेजमेंट कंट्रोल है, टास्क कंट्रोल है। देखो स्ट्रैटेजिक प्लानिंग के अंदर क्या होता है कि यहाँ पे हम लॉन्ग टर्म के लिए सोचते हैं, यहाँ पे जो हमारी पॉलिसीज होती हैं फ्यूचर के साथ होती हैं। इस तरह में हम देखते हैं कि किस तरह से जो एनवायरनमेंट के अंदर चेंजेस आ रही हैं उस हिसाब से हमने अपनी ऑर्गेनाइजेशन का चार्टर डायरेक्शन जो है किस तरह से चेंज करना है, किस तरह से हमने जो फ्यूचर के अंदर पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, फ्यूचर को अब्जॉर्ब, फ्यूचर के अंदर अपने आप को एडजस्ट करने के लिए किस तरह से हमने स्ट्रैटेजीज बनानी है। और उसी तरह ही देखो मैनेजमेंट कंट्रोल का अर्थ होता है कि जो हमने स्ट्रैटेजिक फ्यूचर के लिए प्लानिंग की हुई है उसी फ्रेमवर्क के अंदर जो है किस तरह से हम काम कर रहे हैं, जो डेविएशन है उसको हमने कैसे कंट्रोल करना है। और यहाँ पे जो टास्क कंट्रोल होता है इसके अंदर हम देखते हैं कि जो पर्टिकुलर हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं उन ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए हमें स्पेसिफिक टास्क जो होते हैं कौन से परफॉर्म करने पड़ते हैं। ये ट्रांजैक्शन ओरिएंटेड होते हैं। यहाँ पे हम इंडिविजुअल को जो गोल्स दिए जाते हैं उनकी परफॉर्मेंस को असेस किया जाता है कि वो अकॉर्डिंग टू रूल्स एंड रेगुलेशंस काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। उसी के बाद देखो व्हाट इज द नेचर ऑफ मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम। देखो जो मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम है ये हमेशा फ्यूचर ओरिएंटेड होता है। देखो इसको होता है कि फ्यूचर के अंदर जो हमारी जो भी चेंजेस हैं हमने अपनी ऑर्गेनाइजेशन को उसके हिसाब से जो है अडेप्ट करना है। और उसी तरह क्या है कि देखो जो मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम होता है ये ऑब्जेक्टिव ड्रिवन होता है। इसके अंदर क्या होता है कि जो प्लानिंग होती है, प्लानिंग से हम जो गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव जो है तैयार करते हैं, फ्रेम आउट करते हैं, उसके अंदर हम देखते हैं कि वही हम उन गोल्स को सही ढंग से अचीव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे जो बेसिकली क्या है कि जो हमारे मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स हैं वहाँ पे हम अपनी परफॉर्मेंस को असेस करते हैं। और देखो ये जो है कंटिन्यूस प्रोसेस होता है। कंटिन्यूस प्रोसेस का मतलब होता है कि मैनेजमेंट जो है कंटिन्यूशन के अंदर रिव्यू एंड इम्प्रूव करे ताकि हम अपने गोल्स को अचीव कर सकें। और उसी तरह ये कोऑर्डिनेटेड इंटीग्रेटेड सिस्टम होता है कि जैसे ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड होता है और ये पार्ट जो होता है एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड होते हैं और सबको ये इंटीग्रेट करता है ताकि वो ऑर्गेनाइजेशन के कॉमन गोल के साथ जुड़ा रहे। और उसी तरह क्या है कि जो ये डायनामिक है क्योंकि इसके अंदर क्या है कि फ्लक्चुएशंस आती रहती हैं और जो भी इन्वायरमेंट के अंदर चेंजेस आती हैं उसी के हिसाब से क्या होता है इसको भी चेंज करना होता है। और देखो रिथमेटिक का मतलब होता है कि एक सीक्वेंस के अंदर जो है जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसके तहत हम इसको परफॉर्म करते हैं। और यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे ऑर्गेनाइजेशन जो है डिफरेंट पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड होती है तो मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम जो है कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी का काम करता है और जितने भी अलग अलग डिपार्टमेंट या अलग अलग सब पार्ट्स की जो एक्टिविटीज़ होती है, एफर्ट्स होते हैं, वो उनको एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट करता है। जो ह्यूमन बींग्स हैं, जो फिजिकल सोर्सेस हैं, उनकी प्रॉपर यूटिलाइजेशन करता है। और उसी तरह क्या है कि देखो ये जो हमने गोल्स अचीव करने होते हैं ये शॉर्ट पीरियड के अंदर, लेस देन 1 ईयर के अंदर। और उसी तरह क्या होता है कि मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम जो है ये इसको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है, इंटरनल इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है जो कि हिस्टोरिकल होती है। और उसी तरह देखो जो लाइन एंड स्टाफ मैनेजर्स हैं उनका भी रोल बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट होता है क्योंकि स्टाफ मैनेजर उनको गाइड करते हैं, उनके लिए इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं। लाइन मैनेजर जो होते हैं एक्चुअल में उस काम को परफॉर्म करते हैं।